हाय गाइस, मैं यहाँ पर रैम को कैसे बदलना है वो आपको दिखाने जा रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको CPU कवर के पीछे के जो दो स्क्रू लगे हैं वो निकालने। स्क्रू निकालने के बाद आपको पीछे का कवर निकाल देना। बाद में आपको वहाँ पे हरे रंग की पतली सी पट्टी दिखाई दे रही होगी। उसके बाजू में दो सफ़ेद रंग के बटन होंगे, उसको दबाने के बाद वो रैम निकल जाएगी, आपको निकाल देनी है। बाद में आपकी जो नई रैम है वो उसमें डालनी है।